सर्दी जुकाम, कोल्ड एंड कॉफ वैसे तो आम सी बीमारी ही है, पर अगर इसका इलाज सही तरीके और सही समय पर ना किया जाए तो यह रोग खतरनाक रूप भी ले सकता है। जुकाम अपने साथ और भी कई प्रकार की परेशानियों का कारण बन सकता है, जैसे कि बलगम, सिर दर्द और बदन दर्द आदि। सर्दी के मौसम में जुकाम और भी भयंकर हो जाता है, इसलिए हमें इस बीमारी का इलाज समय रहते कर लेना चाहिए ताकि हम इससे होने वाले नुकसान से बच सके। इस वीडियो के जरिए हम आपको सर्दी जुकाम का उपचार और बचने के घरेलू आयुर्वेदिक नुस्खे बता रहे हैं, जो कई वर्षों से हमारे घरों में अपनाए जा रहे हैं। इन उपायों को करने का सबसे बड़ा फायदा यह है कि इनका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। आइए जाने सर्दी जुकाम ट्रीटमेंट होम रेमेडीज इन हिंदी। सर्दी जुकाम नाक से शुरू होता है और धीरे धीरे इसका प्रभाव पूरे शरीर पर पड़ने लगता है। सर्दी जुकाम से छुटकारा पाने में आयुर्वेदिक और घरेलू उपाय अधिक फायदेमंद है। चलिए जाने कुछ उपाय जिससे आपको सर्दी जुकाम से छुटकारा मिलेगा। 1. यदि आपको गले में खराश की परेशानी हो और आपकी नाक बंद हो जाए तो 1 गिलास गर्म पानी लेकर उसमें चुटकी भर नमक मिलाएं और गरारे करें। इससे गले की खराश की शिकायत दूर होगी और ये नुस्खा कीटाणुओं को शरीर में दोबारा आने की संभावनाओं को भी कम करता है। 2. हल्दी का सेवन जुकाम के उपाय करने में बहुत असरदार है। सर्दी जुकाम होने पर हल्दी वाला दूध पिए, इससे गले की कफ दूर होती है और जुकाम से आराम मिलता है। हल्दी का एक छोटा टुकड़ा जलाकर उसका धुआं लेने से नाक का बहना तेज होगा और जुकाम से जल्दी राहत मिलेगी। 3. जुकाम की वजह से पाचन तंत्र भी बिगड़ जाता है, इसलिए हल्का भोजन ले ताकि वो जल्दी पच जाए। 4. गर्म पानी के 1 गिलास में नींबू निचोड़कर उसमें शहद का 1 चम्मच मिलाकर पीने से विटामिन सी की कमी दूर हो जाती है। विटामिन सी का सेवन इलाज में बहुत लाभकारी है। 5. सर्दी जुकाम के देशी इलाज में खजूर का सेवन बहुत लाभदायक है। 1 गिलास दूध में खजूर को उबाल कर सेवन करने से जुकाम में आराम मिलता है। 6. जुकाम से परेशान व्यक्ति को ज्यादा आराम करने के साथ ज्यादा पानी भी पीना चाहिए, फलों का रस भी पिए तो अच्छा है। 7. तुलसी का प्रयोग सर्दी जुकाम के उपचार में काफी फायदेमंद है। तुलसी की पत्तियों को चबाकर खाए या पानी में उबालकर इसका काढ़ा बना ले। इस काढ़े को पीने से जल्दी आराम मिलेगा। 8. तुलसी, पुदीना, काली मिर्च और अदरक की चाय सर्दी जुकाम से छुटकारा पाने का एक कारगर उपाय है। 9. रोजाना दिन में 2 बार शहद व अदरक को मिलाकर सेवन करने से इस रोग में जल्दी आराम मिलने लगता है। 10. लहसुन का सूप भी सर्दी जुकाम में काफी राहत देता है। अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को प्रेस करना न भूलें। थैंक्स टू ऑल ऑफ यू।